ट्राई आउट दिस वाटर फिल्टर। अगर आपके घर में भी इस तरीके का हार्ड वाटर आता है, सोचो कितनी ज़्यादा स्किन प्रॉब्लम होती होगी। तो 2 तरीके के वाटर फिल्टर आते हैं, उसके साथ डीआईवाई किट भी आता है ताकि आप खुद ही इंस्टॉल कर सको। इंस्टॉल करने के बाद कितना साफ पानी आ रहा है। हर 6 महीने के बाद इसकी कार्ट्रिज को रिप्लेस करनी होती है। जब आप इंस्टॉल करोगे तो इसमें से चारकोल डस्ट निकलेगा, जो कि 3 मिनट के बाद ऑटोमेटिकली इसमें से फिल्टर्ड वाटर निकलेगा। इसमें 3 लेयर का फिल्टर लगा होता है, जिसकी वजह से पानी काफी साफ आता है। आप देख सकते हो यहाँ पे। सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? कमेंट फॉर द लिंक।